हम करने जा रहे हैं RC BS6 200 का सिलेंसर चेंज। और सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ इसकी साउंड पहले कैसी है और लगाने के बाद क्या होएगी। तो हमने इसका जो बैंड है, बैंड भी मंगा रखा है और एग्जॉस्ट भी है, वो हमारा फिट होएगा यहाँ बाहर की साइड। तो फिलहाल मैं आपको स्टार्ट करके एक बार दिखाता हूँ और साउंड देखते हैं कैसी है इसकी। तो पहले आवाज़ इसकी देखना कैसी है। बहुत ही ज़्यादा अजीब गरीब आवाज़ है। तो हम इसमें खोलते हैं और इसमें एग्जॉस्ट लगा के फिर आपको आवाज़ चेक कराते हैं। तो भाई लोग, हमारा ये सिलेंसर बाहर निकल चुका है बड़ी मिन्नतों के बाद। आगे से हमने सारी बैंड पाइप खोली और इसको बाहर निकाल लिया हमने। और ये है हमारी नई वाली बैंड पाइप। और इसमें से हमने ये क्लैंप निकाल लेना है इसका, और क्लैंप लगेगा हमारा इसके ऊपर, जिससे हमारी पाइप मजबूत हो जाएगी। और इसके अंदर है हमारा सिलेंसर, ये इसकी पत्ती और ये इसकी रबड़ और ये है एग्जॉस्ट। अभी टांगते हैं इसको, फिर आगे दिखाते हैं आपको। तो फ्रेंड्स, हमारी बाइक हो चुकी है कंप्लीट, सिलेंसर हो चुका है फिट। और हमने इसमें ये बैंड पाइप आपको दिख रही है यहाँ पे, तो यहाँ से हमने कट करवा के थोड़ी सी पाइप छोटी करवाई है। और ये बाहर की साइड काफ़ी ज़्यादा था, थोड़ा अंदर करने के लिए, तो अब प्रॉपर फिट है। एक हमने पत्ती यहाँ से लगाई है जिसमें स्टैंड लगा हुआ है, और बाकी तो आपका नॉर्मली आगे से जो भी है सारा। तो फिलहाल आवाज़ चेक कराता हूँ मैं आपको कैसी।
काफ़ी अच्छी आवाज़ आ रही है। तो वीडियो का एंड करते हैं यहीं पे। तो वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक शेयर सब्सक्राइब।